आज आपके मोबाइल्स पर जो मैसेजेस आए हैं, एक प्रकार से भारत सरकार ने हमारा डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस, वॉर प्रिपेयर्डनेस, इस दृष्टि से मैसेज डिसिमिनेशन की सिस्टम का टेस्टिंग किया है। सबसे अच्छी बात यह है कि पूरी सिस्टम शुद्ध भारतीय रूप से भारत में तैयार हुई है और मुझे लगता है कि भारत ने टेक्नोलॉजिकली एक कदम और आगे बढ़ाया है। हर व्यक्ति को किसी भी समय उसकी भाषा में अब भारत सरकार कम्युनिकेट कर सकता है।